સુરતના ગોપીપુરા ખાતે આવેલ હઝરત ખ્વાઝા દાના દરગાહાના ચારસો અઠ્ઠાવીસમાં ઉર્ષની ઉજવણી ચાલી રહી છે ત્યારે ગુરુવાર અને શુક્રવાર બે દિવસ ઉજવાનાર ઉર્સની ઉજવણીમાં સુરત શહેર જ નહીં પરંતુ સમગ્ર ગુજરાત અને દેશભરમાંથી શ્રદ્ધાળુઓ ઉમટી પડ્યા હતા અને હઝરત ખ્વાઝા દાના દરગાહની જિયાદારત કરી હતી તો ઉર્ષમાં દેશમાં શાંતિ અમન અને ભાઈચારો વધે તેવી દુઆ પણ કરવામાં આવી હતી

गसल भाई क्या कहना चाहेंगे आज के दिन पे अल्हम्दुलिल्लाह आज सरकार का संदल मुबारक है और आज के दिन पे जो करामतें होती है वो करामतें देखने के लिए तमाम ही लोग यहाँ पर आए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह आज सरकार की बारगाह में चार करामतें होती है पहली करामत ये है कि सरकार का जो दरवाज़ा है वो खुल जाता है पंजा सलामी भरता है होंच का पानी उछलता है और जो पिंजरा है वो अपनी जगह से हलता है अल्हम्दुलिल्लाह ये करामतें हैं और ये करामत देखने के लिए ख़ास करके तमाम ही लोग कोई बड़ोडा अहमदाबाद अफ्रीका कनाडा बाहर से और सभी जगह से लोग आए हुए हैं तो होने वाला अल्हम्दुलिल्लाह ये रात में साढ़े नौ दस बजे होगा दो दिन अरे अल्हमद आज का जो संदल मुबारक है वो आज का दिन है कल उर्स मुबारक है कितने लोग आए हुए हैं अभी हज़ारों लाखों की तादाद में संख्या आप देख सकते हैं पैर रखने की भी जगह नहीं है और यहाँ पर हर धर्म का लोग आता है मुसलमान हिंदू और जो भी धर्म का है सभी लोग सरकार को जो मानते हैं चाहने वाले गुलाम हैं वो तमाम ही लोग सरकार की बारगाह में आ रहे हैं और दुआएँ कर रहे हैं आपका नाम सैयद सरफराज क्या कहना चाहेंगे कहना चाहेंगे इस जगह पे ऐसी करामत है सरकार की और ज़ायरीन उनका हकीकतमंद है उनकी दुआ है उनकी मन्नत है, है, है लेके सरकार की बारगाह में हाजिर होते हैं और सरकार उनकी दुआ कबूल फरमाते हैं यहाँ के जो सज्जादे हैं जहाँ खादिम है वह बड़े ही इस्कबाल से इन ज़ायरीनों का इस्तेबाल करते हैं और ज़ायरीन भी तमाम दुआएँ लेकर सरकार की हाज़िर आते हैं और सरकार इनकी दुआएँ कबूल करते हैं और हर हकीकतमंद लोग हिंदू हो मुसलमान हो सिख हो या हो हर धर्म के लोग यहाँ पे आते हैं मानने वाले चाहने वाले हर तरीके के लोग यहाँ पे आते हैं और दीदुआ लेके મિત્રો હઝરત ખ્વાજાદાના દરગાહની અંદર છે આજે ચારસો અઠાવીસ મુબારક છે આજે ગુરુવાર અને આવતીકાલે શુક્રવારના રોજ પણ અહીંયા હજારોની સંખ્યામાં લોકો અહીંયા દર્શન કરવા માટે આવે છે કહેવામાં આવી રહ્યું છે માત્ર સુરત નહીં ગુજરાત નહીં દેશ નહીં દુનિયાભરમાંથી લોકો અત્યારે હજરત ખ્વાજાદાના દર્શન કરવા માટે આવી રહ્યા છે જે ટ્રનફરની ચેનલ માટે હું પ્રકાશવાળા કહેવાના વિજય મકવાણા સાથે હજરત ખ્વાજાદાના દરગાહ સુરત